जय टेक्नोलॉजी का स्वागत है आपसे बहुत अच्छे होंगे। देखिए गाइस, ये एक ब्लोअर टाइप का मोटर आया है जो कि जो है ब्लोअर टाइप में होता है, जो कि पहले बोलते थे इसको कि जो है जहाज़ में लगा होता है मोटर। ऐसा नहीं होता है। देखिए ये इसका ब्लेड रखा हुआ है, ये जो इसका ब्लेड है और इसका जो मोटर है वो मोटर ये है। और इसमें गाइस फॉल्ट ये है कि पहली बात तो ये बहुत आवाज़ कर रहा है और चलते वक्त में ये रुक जाता है। तो ये देखिए मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ इसकी, आप सुन सकते हो। तो इसकी ये फॉल्ट है और ये जाम भी है, देखिए तुरंत ही जाम हो जाता है ये देखिए। तो ये मोटर है ब्लोअर टाइप का और इसका जो बाकी क्रियाक्रम ये सब इधर की तरफ रखा हुआ है, आप देख सकते हो। तो अभी हमको क्या करना है, इसमें जो इसके जो बेरिंग है वो निकालने हैं और बेरिंग इसके हमको बदलने हैं। उसके बाद में इसको हम रनिंग कंडीशन में लाएंगे और इस हमको जो फॉल्ट मिली बस यही फॉल्ट है कि इसका जो बेरिंग है वो बदलना है। ये देखिए ये हमको रिपेयर करना है, मतलब हमको इसको रिप्लेस करना है, नए बेरिंग इसमें लगाना है। तो गाइस इसकी वीडियो हम पूरी बनाएंगे और बने इसके साथ में मिलेगा सीखने को बहुत कुछ। और अभी हमको आपको दिखाते हैं कि इसमें कैसे बदलना है, इसको क्या करना है आपको, इसमें सारा कुछ इसकी वीडियो में आपको दिखाते हैं। सो गाइस देखिए हमने जो है इसका बेरिंग जो है वो ला के लगा दिए। अब देखिए मैं नचा के दिखा रहा हूँ, कोई भी इसमें आवाज़ नहीं है, आप देख सकते हो। ये देखिए, और जो इसका बेरिंग था वो थे ये वाले। इसमें देखिए मैं बिल्कुल दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए इसके कोड देख लेते हैं आप कैसे, इसमें क्या लिखा हुआ है। शायद से साफ नहीं आएगा, ये लिखा है 6203 दिख रहा होगा, 6203 2RS, 6203 2RS है ये बेरिंग। और ये बेरिंग इसमें लगा होता है 6202 नहीं 6203 लगा होता है, देख सकते हैं इतना साफ दिख रहा है इसमें, ठीक है। और हमने जो ये है SCH का इसमें पड़ा था और हमने SCH के नए बेरिंग, ये देखिए इसकी पॉली बैग है, पॉली बैग हमने इसमें चेंज कर दी है। और इसके दो बेरिंग निकले हुए हैं, एक ये है और एक हमारा शायद जो है डिग्गी में पड़ा हुआ है, नहीं एक ये इसमें पड़ा हुआ है। ये देखिए ये दोनों बेरिंग जो है मैंने इसमें निकाले हैं, मैंने दोनों ही बेरिंग इसमें चेंज कर दिए हैं। मतलब जो आगे का बेरिंग था वो वाला भी चेंज कर दिया है, आगे का बेरिंग भी चेंज कर दिया है और यहाँ पे पीछे बेरिंग लगा होता है, यहाँ पे भी बेरिंग चेंज कर दिए। ये दोनों बेरिंग निकले हुए वाले हैं, मतलब मैंने दोनों ये बेरिंग जो है वो चेंज कर दिए। इसमें जो है एकदम स्मूथ चल रहा है। ये देखिए पहले मैंने आवाज़ आपको सुनाई थी कैसे आवाज़ करा था ये, और अब जो है आवाज़ नहीं करा। बाकी इसको भी हम फाइनल इसको बंद करके बाद चेक करके भी आपको दिखाएंगे कितने अच्छे तरीके से चल रहा है। तो कभी भी आपके साथ में ये प्रॉब्लम आती है तो आप भी इसको खुद से बना सकते हैं इसी तरह से। तो गाइस मैं वीडियो लंबी ना, इसलिए वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर रहा हूँ ताकि वीडियो मेरी ज़्यादा लंबी ना जाए। सो बने रहे इसके साथ में, मिलेगा सीखने को बहुत कुछ। सो गाइस देखिए जो ये है, ये अब इसकी रबड़ जो है हम इसको ऊपर का नीचे का जो बेस है उसको सेट कर रहे हैं। और ये जो ये होती है रबड़ होती है देखिए, और अगर ये आप नहीं लगाओगे तो इसमें कंपन बहुत ज़्यादा होने वाला है। तो ये कंपन के बचाव के लिए रबड़ लगाई जाती है यहाँ पे, तो ये कंपन के लिए लगी होती है। देखिए मैं इसको, और इसको जो फिट करने का तरीका, इसमें आप जो नीचे का जो बेस होता है वो पहले लगाया जाता है और ये ऊपर से रखता है मोटर के, मतलब मोटर जो है सबसे नीचे मोटर रहती है। तो वो इसका रीज़न ये है कि मोटर बाहर से ही लग जाती है, कभी आपको मोटर निकालनी तो बाहर से निकाल सकते हो। तो मैंने इसको जो है ये लगा लिया है और मैंने आपको एलंकी भी दिखा दी है। और इसके बाद अगर हम डायरेक्ट ये पत्ती लगाएंगे इसकी, ये अगर आप डायरेक्ट इसकी जो पत्ती साइड से जो बंद होती है, जो एयर को बनाती है, प्रेशर बनाती है एयर का, अगर हम आप इसको लगा दोगे तो इसका जो नट का एलंकी का नट है वो हम इसको कस नहीं पाएंगे। तो उस कंडीशन में इसको बाद में लगाया जाता है। इसको बाद में इसको लगाने से पहले, ये साइड की जो पत्ती होती है इसको लगाने से पहले आपको ब्लोअर फ़ैन जो होता है, ये ब्लोअर का फ़ैन इसको लगाना पड़ता है, जो कि 4 नंबर एलंकी कसा जाता है। देखिए मैं इसको लगा रहा हूँ और आप इसकी साइज देख सकते हैं कितना भारी है, ये कितना बड़ा है, देख लीजिए ये कितना बड़ा है, ठीक है। जितना बड़ा है ये उतनी अच्छी हवाएं देने वाला है। और मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि किस तरह से इसको लगाना है। पहले इसको आप जो है इंस्टॉल पहले ही कर लें क्योंकि आपके लिए बेहतर रहेगा ये। देखिए मैं इसको इस तरह से और इसमें जो है डालने की कोशिश कर रहा हूँ और इतना स्मूथली जाएगा, आराम से स्मूथली ही आपको लगाना होता है इसको। ये देखिए मैंने देखिए इसको लगाया है और मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया है। इसको जो इसमें सॉफ्ट में कट बना होता है, उस कट के सामने आपको इसके बोल्ट को रखना होता है। अगर आप उसको सामने नहीं रखोगे तो ये थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है। देखिए मैंने इसको लगा दिया, अब मैं इसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेता हूँ ताकि ये नीचे साइड में टच नहीं होना चाहिए बॉडी से। और बाकी इसमें बाद में हम नट को लगा देंगे। देखिए मैं जो आपको एलंकी के बारे में बता रहा था, ये देखिए इसका एलंकी का बोल्ट है, ये देखिए ये 4 नंबर एलंकी का बोल्ट है। मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। देखिए ये 4 नंबर एलंकी हमारी है, ये देखिए 4 नंबर है ये। और मैं इसमें देखिए इजली सेट कर लेता हूँ, देखिए इजली सेट हो जाता है और चलता भी अच्छे से। ये देखिए तो 4 नंबर एलंकी होती है, 4 नंबर से बढ़िया सेट होता है। देखिए मैं इसका नट जो है लगा देता हूँ, फिर बाहर से मैनुअली कस देंगे इसको हम। पहले मैं इसको लगाने की कोशिश कर रहा हूँ, पहले मैनुअली हाथ से हल्का सा कस लेंगे, बाकी बाहर से एलंकी लगा के कस देंगे इसको हम। ये देखिए इसको इस तरह से
लगा दे रहा हूँ। ये देखिए मैंने लगा दिया। अब इसको थोड़ा सा ऊपर उठा के, ताकि ये उसमें बॉडी में ना टच हो, साइड से इस तरह से लगाना है। ये देखिए इसको जो है इस तरह से पकड़ के ऐसे। और देखिए मैं बाहर से देखिए लंकी डाल रहा हूँ, ऊपर से। ये देखिए ऊपर से मैंने लंकी डाली, ऊपर से देखो दिख रहा है। देखिए मैंने ऊपर से लंकी डाली, अंदर देखिए पूरी चली गई पर के अंदर से। वैसे आप लगाएंगे, मान लो साइड में आप वो लगा देते, पत्ती साइड से लगा देते, तो जो आपकी लंकी ये नहीं जाने वाली थी। तो इसको निकालने का बहुत बढ़िया अच्छा रास्ता ये है। देखिए मैंने ऐसे लंकी निकाल दी। अब देखिए मैं इसको इजीली कस दे रहा हूँ, और कस भी पा रहा हूँ, वरना मैं कस नहीं पाता इसको, ना ही ये कसता, ना ही अच्छे से चलता। तो देखिए मैं इसको कस पा रहा हूँ। देखिए मैंने इसको थोड़ा सा इस पर सेट कर लेते हैं, ताकि ज़्यादा नीचे ना ज़्यादा ऊपर, बिल्कुल बराबर में कस देता हूँ मैं इसको। देखिए मैंने इसको जो अच्छे से कस देता हूँ। ये देखिए आवाज़ करनी है 2 बार, पट पट की आवाज़ आई, मतलब ये अच्छे से कस चुका है। अब ये कहीं नहीं जाने वाला है, ठीक है। ये देखिए राउंड करने के लिए तैयार हो चुका है ये, ठीक है। अब मैं इसको इस पर उठा के देख लेता हूँ, ऐसा तो नहीं कहीं इसमें जो है दिक्कत कर रहा हो। देखिए नहीं निकल रहा है, मतलब ये कस गया अच्छे से, और इसमें कोई भी आवाज़ नहीं। पहले इसमें नॉइज़ प्रॉब्लम थी, तो हम उसको इसी के लिए उसके सोल्यूशन के लिए इसको लेके आए थे। अब मैंने इसको अच्छे से बना दिया। अब मुझे इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब इसके बाद में मैं इसके जो साइड के वो था, साइड वाली चीज़ें मैं अब लगाऊंगा। उसके बाद में इसके नीचे का हिस्सा भी लगाऊंगा। तो मैं गाइस थोड़ी सी वीडियो पॉज कर रहा हूँ, ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है हमारी। सो गाइस देखिए नीचे का हमने फिट कर दिया, ऊपर का भी हम फिट कर लेते हैं फटाफट से। और ये हम जो है ऊपर के बेस के जो है पेच लगा रहे हैं। और पेच जहाँ पे लगने हैं मैं आपको दिखाया था, पेच का इसमें निशान बना होता है, पेच आपको वहाँ पे लगाने होते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे कट बने होते हैं। ये देखिए इसमें पेच का ऑप्शन होता है। ये चीज़ आप देख रहे हो, इसमें जो है पेज इस तरह से लग जाती है, पेज इसके अंदर घसती है जाके। तो जिस इलेक्ट्रिशियन को चीज़ पता ना हो, तो हम यहाँ देख के वो समझ सकते हैं कि पेज जो है वो कहाँ पे लगाई जाती है। तो पेज को जो है यहाँ पे लगाना होता है इस तरीके से। और थोड़ा सा पत्ती खींचने में दिक्कत कर सकती है, क्योंकि मोटी हार्ड पत्ती होती है, तो थोड़ा जाने में दिक्कत करती है। तो आपको बहुत ही इत्मीनान से, बारीकी से करना पड़ता है ये काम को। नहीं करोगे जल्दी करके दिक्कत आपको होगी। तो मैं बस आपको बता सकता हूँ, बाकी गाइडेंस आपके साथ में। तो इस तरह से आपको कसना होता है इसको। देखिए ये स्क्रू भी हमारा लग रहा नहीं लगने वाला है, दूसरा लगाना पड़ेगा। मैं कस के देख लेता हूँ एक बार, अगर चल जाएगा तो ठीक है। हाँ तो ये देखिए लग गया है, थोड़ा सा ढीला लग रहा है। तो मुझे जो है इसमें जो ये वाला मैं सही अच्छा लगा दूँगा, इसका क्रॉस वाला थोड़ा मोटा लगा दूँगा, ताकि ये निकले ना। ये ढीले हो रखे हैं, क्योंकि ये ढीले हो ही गए हैं चल के खुल के। और उसके बाद में देखिए ये वाला स्क्रू जो इसमें लगाना होता है आपको, ये वाला, ये देख रहे हो, अब ये वाला इसमें लगाना होता है। थोड़ा सा खींचना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा भाग गया है सेंसर, इसलिए थोड़ा सा खींचना पड़ेगा मुझे। ये देखिए चल गया हमारा, ये स्क्रू भी चल गया और लग गया है। हम इसके अंदर प्लस कर लेते हैं, प्लस से ही हमारे पेस्ट लगने वाले। ये देखिए। तो भाई इसी तरह से आपको सारे पेज कस लेने, और मैं भी आपको चला के दिखाता हूँ। सो गाइस देखिए अभी हम इसको जो चालू करने जा रहे हैं, देखते हैं इसकी स्पीड कैसी आ रही है। बाकी हमने इसमें कैपेसिटर एक्सचेंज करना है, इसका लगाना है। देखिए सीरीज में चल रहा है, बल्ब लग रहा है, अभी हल्की स्पीड में चल रहा है। देखिए अभी ये जहाँ मैंने इसको डायरेक्ट किया, इसकी हवा भी दे सकते हो, उसकी आवाज़ भी सुन सकते हो। इसके साथ में और ऐसी टेक्निकल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ऐसी टेक्निकल वीडियोस के लिए।